बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम सब भाइयों को सलाम। सबसे पहले आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, हमारी वीडियोस को देखते हैं, लाइक करते हैं। हमारी कोशिश होती है छोटी छोटी टिप्स और ट्रिक्स के ऊपर हम वीडियोस आपको बना के दें ताकि आप अपने कंस्ट्रक्शन को जो है वो एक अच्छी क्वालिटी पे लेके जा सकें और अपने पैसे और मटेरियल को सेव कर सकें। काफ़ी अर्से बाद वीडियो बना रहे हैं। आप लोगों से रिक्वेस्ट हमेशा करते हैं कि कमेंट्स में हमें मेंशन किया करें किस टॉपिक्स के ऊपर वीडियो बनाएं, तो हम इंशाल्लाह ताला कोशिश करते हैं कि उन्हीं टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस बनाते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन, माय नेम इज राव, आई एम द CEO ऑफ AR इंजीनियरिंग। हम लोग इस्लामाबाद के किसी भी सेक्टर में आप घर बनाना चाहें या आर्किटेक्चरल सर्विसेज लेना चाहें या स्ट्रक्चर डिज़ाइन करवाना चाहें तो हमारी सर्विसेज अवेलेबल होती हैं। स्पेशली अगर आप को घर बनाना चाहते हैं इस्लामाबाद के किसी भी सेक्टर में तो विल बी अवेलेबल। आज हम आपको एक छोटा सा रिव्यू देंगे अपने एक बहरिया टाउन के एक घर का। ये हमने एक बहरिया टाउन में ग्रे स्ट्रक्चर इस वक्त हमारा रेडी है और फिनिशिंग की तरफ गए हैं हम लोग। ये घर हमने बनाया है। जो आज का इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस घर के हवाले से, अच्छा एक तो ये कि ये स्पेनिश लुक में बना हुआ है। आजकल लोग जो है वो स्पेनिश घरों को पसंद कर रहे हैं और ये उसी तरीके से इन्होंने इसको डिज़ाइन किया है, स्पेनिश तरीके से इसका स्पेनिश एलिवेशन दिया, स्पेनिश इसका आर्किटेक्चर बनाया और आहिस्ता आहिस्ता जब ये फिनिशिंग की तरफ जाएगा तो इंशाल्लाह हम इसकी फिनिश की वीडियो भी आपके साथ शेयर करेंगे। आज का जो टॉपिक था वो ये था कि बहरिया में 10 मरले के घर के अंदर, ये बहरिया सेक्टर फेज 8 में, ये सेक्टर L में ये घर बना हुआ है। बहरिया में आप जब 10 मरले का घर बनाते हैं तो उसमें आपको 2 कमरे बहरिया की तरफ से डिज़ाइन विंग से आपको मिलते हैं। हमने ये चूँकि थोड़ी सी फैमिली का साइज़ ज़्यादा है, बड़े ज़्यादा लोग हैं तो वो रहना चाहें तो 10 मरले के घर के अंदर हमने एक फ्लोर के ऊपर 3 कमरों को कैसे अकोमोडेट किया एक मुनासिब साइज़ के साथ, ड्राइंग रूम और सारी चीज़ें रख के। तो वो हम इसलिए आपको इस घर का ओवरव्यू दे रहे हैं कि अगर आपने 10 मरले का घर बनाते हैं बहरिया टाउन में, बहरिया फेज 8 में या बहरिया एनक्लेव में, तो आपको 2 कमरे की ऑप्शन मिलती है। रीज़न बिहाइंड इसके वो बेसिकली आपको साइड पे एक गली छोड़ते हैं, 4-4.5 फुट की आपको गली छोड़नी पड़ती है जिसकी वजह से आपका थोड़ा सा कवर्ड एरिया कम रह जाता है। बट हमने बड़े अच्छे से इस घर के अंदर 3 कमरों को अकोमोडेट किया। तो अभी हम आपको इस घर की इंटरनल एक थोड़ा सा ओवरव्यू देते हैं जिसके अंदर हम आपको दिखाते हैं कि हमने 3 कमरों के साथ इस घर को कैसे कंप्लीट किया है। एक फ्लोर के ऊपर 3 कमरे विद स्पेनिश आर्किटेक्चरल डिज़ाइन, इस घर को हमने फिनिश किया है। अब हम आपको अंदर लेके चलते हैं, आपको घर के अंदर दिखाते हैं कि हमने 3 कमरे कैसे इसके अंदर अकोमोडेट किए। अच्छा जी, ये हमारी एंट्रेंस है और सेपरेट एंट्रेंस है ताकि अगर आप ये रेंट आउट करना चाहें घर तो आप इन स्टेयर्स के थ्रू इसको सेपरेटली दे भी सकते हैं। अच्छा, ये हम आ गए इस वक्त घर के लाउंज में। टीवी लाउंज है, साथ इसके ड्राइंग रूम दिया हुआ है। यहाँ पे हम इसको डाइनिंग को भी इसी एरिया में अकोमोडेट करेंगे और साथ में हम अपना ड्राइंग रूम देंगे। अच्छा जी, ये एक मुनासिब साइज का किचन है इसमें, ठीक है। और ये हमारे 3 बेडरूम्स हैं इसके अंदर, बेडरूम 1, बेडरूम 2 और बेडरूम 3। ये हमने 3 बेडरूम्स इस मकान में दिए हैं और मुनासिब साइज के बेडरूम्स हैं। अगर आप इस कमरे में आए तो आप ये देखें कि एक अच्छे मुनासिब साइज का एक बेडरूम है, मतलब एक अच्छे बड़े बड़े साइज के बेडरूम्स आपको यहाँ पे नजर आएंगे। साथ में वॉशरूम के भी साइज ठीक अच्छे मुनासिब साइज के वॉशरूम्स भी बने हुए। ये भी अच्छे मुनासिब साइज का बना हुआ है। तो अगर आप बहरिया में 3 बेडरूम के साथ डिजाइन करना चाहते हैं तो दैट इज वेरी मच पॉसिबल। अगर जिन लोगों को ये नक्शा चाहिए होगा तो आप हमें कमेंट में रिक्वेस्ट करें तो हम आपको ये 3 बेडरूम वाला एक नक्शा भी आपके साथ शेयर कर देंगे, बहरिया के 10 मरले के मकान का 3 कमरों वाला एक नक्शा। तो आज की वीडियो में यही हम आपसे शेयर करना चाह रहे थे, कुछ इस घर का ओवरव्यू कि हमने इसको किस तरीके से बनाया है। इसमें आप हमारी क्वालिटी को भी देख सकते हैं और बाकी सारी चीजें, छोटी छोटी टिप्स आपके साथ हम टाइमली शेयर करते रहते हैं, बाकी वीडियोस में भी किए हैं। इस मकान के हवाले से आज यही था कि स्पेनिश डिजाइन के साथ 3 कमरे ग्राउंड फ्लोर के ऊपर कैसे बनाए जाते हैं वो आज हमने आपके साथ शेयर किया है। अगर आपको ये नक्शा चाहिए होगा कमेंट में हमें रिक्वेस्ट करें तो वील शेयर दैट विद यू गाइस इंशाल्लाह। थैंक यू, बहुत शुक्रिया हमारे वीडियो को देखने के लिए, लाइक करने के लिए बहुत शुक्रिया।